Hello friends, welcome to Models Institute. My name is Abhishek Kumar and I have completed my M.Tech from IIT ISM Dhanbad in RFL Microwave Engineering. So today I am here to discuss with you the subject called Optical Communication. Okay, in your MI exam in section B you are having Optical and Satellite Communication, correct? So but today I will discuss about Optical Communication. So let us start. So before starting this subject, we will start with the basic concept, correct? That is, what is total internal reflection, what is the critical angle, correct? What is acceptance angle? Because in the entire syllabus we always see these terms, correct? So let us start the subject called optical communication. So let us start. So I am going to start with the concept of critical angle. Okay, so let us first see what is critical angle. Okay, you must be knowing about this, but it's the rule, we have to start with the basics, correct? So critical angle, so before writing the definition of critical angle, just see here, okay, what is critical angle and also TIR, that is total internal reflection. Okay, what is total internal reflection, what is critical angle? Okay, we will see all these things with very okay, we will see in depth only. Okay, don't worry. So let us start. So let us write the heading total internal reflection. Okay, I am starting with this total internal reflection. So what is this TIR? In short, we are calling it as TIR, total internal reflection. Since optical fiber mein aap jante hain, since you are having core and you have a cladding like this, correct? This is core and this is cladding, they are having different refractive index, correct? Suppose in eta 1, eta 2, okay, like that. So jo bhi hamara optical fiber mein jo hamara light wave transmit karta hai, that is with what? Reflection TIR के थ्रू, है ना, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है. यानी सपोज कीजिए वेव मेरा एयर से आया इस कोर में, देन व्हाट विल हैपन अगर इसको हम ऐसे देखें. डोंट वरी, अभी हम पूरे डिटेल में देखेंगे, जस्ट अभी मैं थोड़ा सा हिंट दे रहा हूँ. सपोज दिस इज द वेव, ओके, दैट इज एंड दिस इज कोर एंड दिस इज क्लैडिंग. ओके, सो हाउ वेव विल प्रोपोगेट, इट विल प्रोपोगेट लाइक दिस. सो वॉट इज हैपनिंग हेयर, ए वेव इज गोइंग इन साइड दिस कोर मटेरियल, करेक्ट, फ्रॉम द एयर. ओके, सो this is one medium, this is another medium, this core is one medium, cladding is another medium. So यहाँ पे क्या हो रहा है, वेव हमारा जब कोर में ट्रांसमिट कर रहा है, देन ये जो इंटरफेस है, दैट इज इंटरफेस इज वॉट, इंटरफेस इज डिफाइंड एज द बाउंड्री बिटवीन टू मीडियम्स. ओके, सो सपोज दिस इज कोर, ओके, एंड दिस इज क्लैडिंग. सो दीज आर टू डिफरेंट मीडियम्स एंड दिस इज द इंटरफेस बिटवीन दिस. सो इंटरफेस पे क्या हो रहा है, वेव जब हमारा इंटरफेस पे पहुँच रहा है, तो फिर से टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के थ्रू वापस रिफ्लेक्ट हो जा रहा है उस फर्स्ट मीडियम में, कोर में ही. देन अगेन. Okay, it is happening continuously. So what is happening here means, because of this total internal reflection, ये जो मेरा wave है within this core, है ना, reflection के through क्या करेगा, propagate करेगा, है ना, यानी ये clad में नहीं जा रहा, cladding में नहीं जा रहा, ये पूरा का पूरा इसी में total internal reflection के through क्या हो रहा है, propagate कर रहा है, ठीक है, और जहाँ भी हमको receiver में भेजना होगा वहाँ तक जाएगा इसके through, है ना. So और ये क्या हो रहा है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन क्यों हो रहा है, बिकॉज वेव हमारा क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा एंगल पे जब हम उसको इंसिडेंट करेंगे, वेव किसी एंगल पे इंसिडेंट करेगा, है ना. सो सपोज दिस इज कोर एंड दिस इज क्लैडिंग, तो ये इंटरफेस पे किसी एंगल पे, सपोज दिस इज द एंगल, ये किसी एंगल पे क्या करेगा, इंटरफेस करेगा, मतलब इंटरफेस पे जाएगा, है ना, लाइक दिस. अगर क्रिटिकल एंगल से कम होगा तो क्या होगा, इसमें कुछ पार्ट बाहर ट्रांसमिट हो जाएगा, यानी क्लैडिंग में चला जाएगा, है ना. सो दैट विल बी लॉस, है ना, वी वॉन्ट दैट दिस शुड प्रोपगेट थ्रू दिस कोर मटेरियल ओनली, ठीक है, सो दैट द लॉस विल बी लेस, है ना. सो उस कारण से क्या करते हैं कि हम उसको क्रिटिकल एंगल से हायर वैल्यू पे वेव को इंसिडेंट कराएंगे उस एंगल पे, यानी एंगल ऑफ इंसिडेंस जो होगा वेव का, दैट विल बी ग्रेटर दैन दिस क्रिटिकल एंगल. क्यों होगा ये सब कुछ अभी देखने जा रहे हैं, ठीक है, ये तो रफ में बोल रहा था, अभी नो नीड टू राइट दिस. ओके, सो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन. ओके, अभी हम टेक्निकल एकदम EMT के टर्म में थोड़ा सा बात करेंगे. ओके, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कैन बी रियलाइजेबल. ओके, दिस कैन बी realizable irrespective of the polarization of the wave,
irrespective of the polarization of the wave. ठीक है, मैं एक और आपको डेफिनेशन लिखाऊंगा टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का. ठीक है, सो आपको जो अच्छा लगे वो आप नोट कर लीजिएगा. ठीक है, समझने के लिए है. ठीक है, सो वेव, ओके, बट द वेव मस्ट बी, व्हाट इज द कंडीशन फॉर टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, बट द वेव मस्ट बी प्रोपगेटिंग फ्रॉम व्हाट, कौन से मीडियम जाना चाहिए. बट द वेव मस्ट बी प्रोपागेटिंग व्हाट, मस्ट बी प्रोपागेटिंग फ्रॉम व्हाट, फ्रॉम हायर परमिटिविटी टू लोअर परमिटिविटी मीडियम, और डेंसर टू रेयर मीडियम, और हायर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स टू लोअर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मीडियम. तीन टर्म में बात कर सकते हैं. ठीक है, सो दिस टी आई आर कैन बी रिलाइजेबल इरिस्पेक्टिव ऑफ द पोलराइजेशन ऑफ द वेव, बट द वेव मस्ट बी प्रोपागेटिंग, ओके, मस्ट बी प्रोपागेटिंग फ्रॉम द हायर परमिटिविटी प्रोपगेटिंग फ्रॉम द हायर परमिटिविटी टू लोअर परमिटिविटी. ओके, मीडियम, और वी कैन से इन टर्म्स ऑफ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, इन टर्म्स ऑफ रेयर और डेंसर मीडियम ऑल्सो. ओके, from higher permittivity to you can say region, from higher permittivity to lower permittivity region. Okay, or in another word, in terms of refractive index or in terms of what, denser to rarer medium, you can say like this also. Okay, or denser to rarer, hai na, और डेंसर टू रेयर मीडियम, और हायर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रीजन टू लोअर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रीजन. ओके, फ्रॉम हायर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रीजन टू लोअर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रीजन. करेक्ट, और वी कैन से फ्रॉम व्हाट, हायर टू लोअर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रीजन. करेक्ट, और higher refractive index region अभी हम देखेंगे, आपको अच्छे से समझ में आएगा. फर्स्ट डेफिनेशन लिख लीजिए, टू लोअर रिफ्रैक्टिव, टू लोअर फ्रॉम हायर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रीजन टू लोअर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रीजन. ठीक है, ओके, सो दिस इज द डेफिनेशन ऑफ टोटल इंटरनल. यानी व्हाट इट इज सेइंग, दिस टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कैन बी रियलाइजेबल इरिस्पेक्टिव ऑफ द पोलराइजेशन ऑफ द वेव, बट द वेव मस्ट बी प्रोपेगेटिंग फ्रॉम द हायर परमिटिविटी टू लोअर परमिटिविटी रीजन, और फ्रॉम डेंसर टू रेयर मीडियम, और फ्रॉम हायर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रीजन टू लोअर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रीजन. करेक्ट, ठीक है, सो फर्स्ट राइट दिस लाइन. यानी परमिटिविटी इज डिनोटेड बाय दिस एप्सिलॉन आर, ओके, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बाय लाइक दिस नीटा. ठीक है, सो वी कैन से इन दिस टर्म, फ्रॉम दैट इज ER1 शुड बी ग्रेटर देन ER2, और नीटा 1 लाइक दिस. यानी वेव जब मेरा दो मीडियम में ट्रांसमिट कर रहा है, यानी फर्स्ट मीडियम टू सेकंड मीडियम, देन व्हाट इज द कंडीशन, दो कंडीशन उस पर. यानी देखिए, सपोज दिस इज वन मीडियम, सपोज लाइक दिस, दिस इज वन मीडियम, दिस इज अनदर मीडियम, सपोज, ओके. अगर आप अभी अज्यूम कीजिए, बाद में ऑप्टिकल फाइबर के डायग्राम के साथ देखेंगे इसको. सो वेव इज इंसिडेंटिंग लाइक दिस, ओके, सपोज ये क्रिटिकल एंगल से जा रहा है. ठीक है,
So critical angle, suppose this is incident angle now, suppose. So irrespective of the polarization, यानी wave कोई भी polarized हो, पर दो type का polarization होता है, perpendicular polarization और parallel polarization, okay? So irrespective, इसमें अभी matter नहीं करता कोई भी polarization हो, but what is the condition for total internal reflection? The wave must be propagating from higher refractive index region to lower refractive index region, और higher permittivity to lower permittivity, और denser to rarer medium, है ना? So suppose this medium is having permittivity epsilon r1 and its permittivity is epsilon r2, okay? This is second medium, or this is, it is having refractive index neta 1, it is having refractive index neta 2, ठीक है, like this. So मैंने अभी क्या बोला, total internal reflection कब possible है, when the wave will propagate from higher permittivity to lower permittivity, यानी wave मेरा इस medium जा रहा है, ठीक है. So ये यानी TIR के लिए क्या condition होगा, for TIR, epsilon r1 should be greater than epsilon r2, refractive index of medium 1 is greater than refractive index of medium 2. Okay, so for total internal reflection, what is the condition? The permittivity of first medium, that is epsilon r1, should be greater than permittivity of second medium, that is epsilon r2. Or in terms of refractive index, the refractive index of first medium, that is this neta 1, should be greater than neta 2. Yani, aap jo refractive index ke term mein bole ya permittivity ke term mein, ya to yani refractive index ya fir this epsilon r, that is permittivity term mein boliye, total internal reflection tabhi possible hai jab wave mera higher refractive index se lower refractive index medium mein jaye, ya higher permittivity medium se lower permittivity medium mein jaye, ya denser se rarer medium mein jaye, hai na? Yani first medium ka refractive index zyada hona chahiye as compared to second. First medium ka permittivity ke term mein bole to permittivity zyada hona chahiye second medium se, ya first medium denser hona chahiye, second medium rarer hona chahiye. Is case mein hi bol sakte hain ki wave mera टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन वेव का पॉसिबल होगा, यानी क्या होगा, पूरा जो एनर्जी ट्रांसमिट हो रहा है वो रिफ्लेक्ट बैक हो जाएगा, दूसरे मीडियम में ना जाके सेम मीडियम में वापस रिफ्लेक्ट हो गया, है ना, ये बोल सकते हैं. यानी पहले आप ये ध्यान रखें, फॉर टी आई आर यू कैन राइट इट मैथमेटिकली, है ना, दिस इज वॉट परमिटिविटी, ओके, एंड दिस इज वॉट रिफ्लेक्टिव इंडेक्स. यानी सपोज दो मीडियम है, मीडियम वन एंड मीडियम टू, सो वेव जब हायर परमिटिविटी से लोअर में जाएगा, हायर रिफ्लेक्टिव इंडेक्स से लोअर रिफ्लेक्टिव इंडेक्स में जाएगा, तभी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन रियलाइजेबल है, यानी पॉसिबल है, ठीक है. और वो कब होता है वो देखते हैं, वो किस एंगल पे होगा. अब एक कंडीशन, एक और चीज़ है, अब क्रिटिकल एंगल की बात करेंगे, बिकॉज ये तो कंडीशन देख लिया कि पहला मीडियम का रिफ्लेक्टिव इंडेक्स या फिर परमिटिविटी सेकेंड वाले से ज़्यादा होना चाहिए, तभी टी आई आर रियलाइजेबल है, यानी पॉसिबल है. और दूसरा कंडीशन क्या है कि जो भी एंगल ऑफ इंसिडेंस होगा, यानी जब जिस एंगल से इंसिडेंट कर रहा है दूसरे मीडियम की ओर, तो वो एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होना चाहिए टी आई आर के लिए, है ना. सो लेट्स सी, ये आप तक नोट कर लीजिएगा यहाँ तक, ठीक है, बिकॉज अभी हम क्रिटिकल एंगल का डेफिनेशन देखने जा रहे हैं. विल सी द फॉर्मूला ऑफ क्रिटिकल एंगल, ओके, एंड विल सी वन और टू डेफिनेशन ऑफ फोर क्रिटिकल एंगल, ओके, डोंट वरी, विल डिस्कस इन मच डेप्थ, ओके. सो लेट मी सी, इज इट विजिबल टू यू और नॉट, okay, it is clearly visible. Okay, that's good. ये आप समझ गए, this one. Can I rough this? So now write down the definition of critical angle, okay? We have defined total internal reflection. Now the second term is critical angle. Okay? What is critical angle? The angle of incidence beyond which, the angle of incidence beyond which the total energy gets reflected. Critical angle is defined as the angle of incidence beyond which the total energy gets reflected. यानी वो angle of incidence, यानी वो angle of incidence जिसके beyond, यानी उससे अगर ज़्यादा angle होगा, then क्या होगा, total energy वापस reflect हो जाएगा, दूसरे medium में transmit नहीं होगा. So first write down the definition, the angle of incidence beyond which, okay, is defined as the angle of incidence
beyond which, okay, the angle of incidence beyond which total energy gets beyond which total energy of the wave or total energy but gets reflected, okay, okay, this is the one definition. Or in another sentence, what we can call it as the angle of incidence at which or the angle of incidence, okay, the angle of incidence at which transmitted angle becomes 90 degree, okay, so we can define the critical angle as, the critical angle is defined as the angle of incidence beyond which the total energy gets reflected. Or ये तो था कि वो एंगल ऑफ इंसिडेंस जिससे अगर ज़्यादा वैल्यू लेंगे तो उसके बाद जो अगर वो क्रिटिकल एंगल हुआ एंगल है, सपोज क्रिटिकल एंगल इज डिनोटेड बाय थीटा सी, ओके, सो जब भी मेरा जो इंसिडेंस एंगल होगा दिस क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा होगा, यानी सपोज इफ थीटा आई जो इंसिडेंस एंगल है अगर वो क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा होगा देन क्या होगा, अगर जो मेरा वेव है वो अगर क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा एंगल पे इंसिडेंट करेगा तो पूरा का पूरा वापस रिफ्लेक्ट हो जाएगा, है ना, सपोज वो फर्स्ट मीडियम एक मीडियम से दूसरे मीडियम जा रहा है, ठीक है, फ्रॉम वन मीडियम टू सेकेंड मीडियम वेव इज ट्रैवलिंग, बट अगर जो फर्स्ट जो सपोज दिस इज मीडियम वन एंड दिस इज मीडियम टू एंड वेव इज वट दिस इज हैविंग थीटा आई ग्रेटर दैन थीटा सी, यानी अगर एंगल ऑफ इंसिडेंस अगर क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा होगा देन क्या होगा, पूरा का पूरा एनर्जी जो है वो रिफ्लेक्ट बैक हो जाएगा, है ना, सो इज डिफाइंड एज द एंगल ऑफ इंसिडेंस बियॉन्ड विच, दैट इज क्रिटिकल इज डिफाइंड द एंगल ऑफ इंसिडेंस बियॉन्ड विच द टोटल एनर्जी गेट्स रिफ्लेक्टेड, यानी ये जो एंगल ऑफ इंसिडेंस सपोज इट इज ग्रेटर दैन थीटा सी, ओके, इफ दिस इज द केस एंड क्रिटिकल एंगल इज डिफाइंड एज द एंगल ऑफ इंसिडेंस बियॉन्ड विच द टोटल एनर्जी गेट्स वॉट रिफ्लेक्टेड, ये ट्रांसमिट ना होकर अब फर्स्ट मीडियम में वापस रिफ्लेक्ट हो जाएगा, है ना, सो और वी कैन डिफाइन द एंगल ऑफ इंसिडेंस एट विच ट्रांसमिटेड एंगल बिकम्स 90 डिग्री, यानी क्रिटिकल एंगल इज डिफाइन एज द एंगल ऑफ इंसिडेंस एट विच बियॉन्ड विच क्या हो रहा, पूरा एनर्जी रिफ्लेक्ट हो जा रहा है, एंड दूसरे टर्म में क्या बात करें, द एंगल ऑफ इंसिडेंस एट विच दैट इज व्हेन दिस थीटा इज इक्वल टू थीटा सी दैट इज दिस इंसिडेंट एंगल इज इक्वल टू क्रिटिकल एंगल देन एट दिस एंगल द ट्रांसमिटेड एंगल व्हाट ट्रांसमिटेड एंगल बिकम्स 90 डिग्री, है ना, सो वी विल सी विद द डायग्राम देन यू विल क्लियरली गेट द पॉइंट, ओके, सो राइट दिस टू डेफिनेशन फर्स्ट देन वी विल डिस्कस, so write first then we'll see with the diagram and expression, okay. ठीक है यहां तक, now we'll see with the diagram what is this critical angle and all these things, okay, so this we have noted, na? So can I rough this definition of total internal reflection so that you can draw the figure and clearly see the things, okay, so total internal reflection ke bare mein aapne likh liya hai, so I'm roughing this part, now let us see here. See, suppose this is medium 1 and this is medium 2, wave is traveling or propagating from this medium 1 to medium 2, okay, and suppose the angle of incidence of the wave is theta I, actually mein kya hota hai, jo bhi interface hota hai, interface is what, the boundary which is what, the boundary which is dividing the two medium is called interface, so this is medium 1, this is medium 2, ye koi other medium hai, ye koi other medium hai, theek hai, and it is the interface like this, both se aise perpendicular, hai na, so jo angle hum lete hain wave ka angle of incidence जो इंटरफेस के परपेंडिकुलर लाइन होगा
उससे लेते हैं। यानी व्हाट इज दिस इंटरफेस, इट इज लाइक दिस। ये जो हैंड है इस तरह से बोर्ड के आउटसाइड लाइक दिस, इट इज लाइक दिस। सो इसके परपेंडिकुलर कौन सा लाइन है, दिस वन। सो इससे हम क्या लेंगे, एंगल ऑफ इंसिडेंस, दैट इज थीटा आई। ठीक है, ये भी आपको बताना चाहिए। यानी इंटरफेस के जो परपेंडिकुलर लाइन होगा, यानी इंटरफेस जो बाउंड्री है उसके परपेंडिकुलर जो लाइन होगा उससे हम एंगल लेते हैं। दिस इज द इंटरफेस बिटवीन वन एंड टू, है ना। दिस इज व्हाट इंटरफेस, इंटरफेस इज व्हाट द बाउंड्री, द प्लेन। इंटरफेस इज व्हाट ए प्लेन विच इज डिवाइडिंग द टू मीडियम इज कॉल्ड इंटरफेस, है ना। इस प्लेन का जो नॉर्मल लाइन होगा लाइक दिस, इट इज डॉटेड विच द नॉर्मल लाइन हेयर। ये इंटरफेस ऐसे, इसके परपेंडिकुलर डॉटेड लाइन है। सो इंटरफेस के जो परपेंडिकुलर लाइन है उससे हम एंगल लेते हैं। ठीक है, सो हेयर दिस थीटा इज लाइक दिस, ओके। एंड सपोज वेव इज ट्रांसमिटिंग इन मीडियम लाइक दिस, दिस इज थीटा टी, दिस इज व्हाट ट्रांसमिटेड एंगल, करेक्ट। दिस इज फर्स्ट मीडियम, दिस इज सेकंड मीडियम, सो दिस इज एंगल ऑफ इंसिडेंस एंड दिस इज थीटा टी, दैट इज डिनोटेड बाय थीटा टी इज व्हाट ट्रांसमिटेड एंगल, ओके। सो विथ व्हाट एंगल वेव इज ट्रांसमिटिंग, दैट इज डिफाइंड एज थीटा टी, ओके, डिनोटेड बाय थीटा टी। सो what I am saying by this definition, okay, suppose now the angle of incidence is equal to critical angle, okay, critical angle is denoted by theta c, okay, angle means the theta, critical means denoted by subscript c, so theta, what theta c is the critical angle, correct. So now see what will happen when this incident angle is equal to theta c, let's see here. So this is the interface between this medium 1 and medium 2. Now this is interface, so interface ke perpendicular line is this, okay, so we are measuring the angle of incidence from this line only, correct. So suppose now this is theta c, if the wave is incident with this critical angle, then see what will happen, hai na, when this incident angle is equal to critical angle, hai na, angle of incidence is equal to critical angle, okay, the angle of incidence is equal to angle of incidence is equal to that is theta I is equal to theta c, ठीक है, this is the figure where angle of incidence is equal to critical angle. So when the wave is incident with this angle, that is critical angle, then what, according to the definition, let's see here what I have written, the angle of incidence at which the transmitted angle, that is, can you see here, angle of incidence theta t is what, transmitted angle, okay, theta I is angle of incidence, okay, and theta is the transmitted angle, okay, this is denoted by this. So this is incident angle, this is transmitted angle or angle of incidence, correct. So whenever this angle of incidence, that is incident angle, is equal to critical angle, then according to the definition, the angle of incidence at which critical angle is defined as the angle of incidence at angle, critical angle is defined as the angle of incidence at which transmitted angle becomes 90 degree. This transmitted angle is this, यानी medium two जो transmitted angle है, this will become 90 degree. So मैंने आपको क्या बताया था, कोई भी ये जो angle measure करते हैं wave का, ये जो interface के perpendicular axis है line है उससे measure करते हैं. So this dotted line is the perpendicular line to this interface, correct? Like this. So ये angle हमने यहाँ से measure किया, इसको यहाँ से measure किया. So according to our definition, the critical angle is defined as the angle of incidence at which transmitted angle becomes 90 degree. So this theta t,
correct? So at this, when this angle of incidence is equal to theta c, any critical angle, then this transmitted angle is equal to 90 degrees. So 90 degrees like this, है ना, इधर आ गया है ना. So wave is like this, wave is transmitting like this, है ना. So अब देखिए, at the angle of incidence at which transmitted angle becomes 90 degrees is called critical angle, and the angle of incidence beyond which, first definition देखिए, this critical angle is defined as the angle of incidence beyond which the total energy gets reflected. Yani if the angle of incidence that is theta is beyond the critical angle, that is greater than theta c, then what will happen? This total energy gets reflected, है ना. So इसको figure में कैसे बनाएंगे? So now let's see the third case. समझ में आ रहा होगा आपको, नहीं आ रहा होगा तो आप पढ़ाई लिखाई छोड़ दीजिए, ठीक है. So this is the case now. So now this is the third case. Here this angle of incidence is equal to nothing but greater than this critical angle. So now in this case, if you see from the definition, critical angle is defined as the angle of incidence beyond which the angle of incidence, okay, critical angle is defined as the angle of incidence beyond which the angle of incidence beyond which total energy gets reflected. Yani critical angle वो angle है जिसके beyond, यानी अगर वेव जो मेरा क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा एंगल पे अगर इंसिडेंट करेगा तो टोटल एनर्जी क्या हो रहा है, रिफ्लेक्टेड हो जा रहा है. विच टोटल एनर्जी गेट्स रिफ्लेक्टेड. सो दिस विल बी द केस. यानी क्या हो गया, टी आई आर. है ना, फिगर टू, फिगर थ्री, दिस इज फिगर वन. समझ में आया. अब आपको इसमें पूरा कंक्लूजन मिल गया होगा टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का. और इसमें एक और केस है ऑल्सो. सी, अब यहाँ पर इस फिगर के थ्रू हम दोनों डेफिनेशन को डिस्कस कर लेंगे. दैट इज द डेफिनेशन ऑफ टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन एंड क्रिटिकल एंगल. ओके, सो लेट्स सी हाउ. ओके, सो फर्स्ट क्रिटिकल एंगल का डेफिनेशन आप समझ गए, है ना. दिस इज नॉर्मल केस, इंसिडेंट एंगल, ट्रांसमिटेड एंगल. नाउ व्हेन द वेव इज इंसिडेंटिंग विद क्रिटिकल एंगल, देन व्हाट विल हैपन, ट्रांसमिटेड एंगल बिकम्स 90 डिग्री. सो वेव मेरा फर्स्ट मीडियम में ऐसे नजर कि इस तरह से इंटरफेस पर इस तरह से आ गया, है ना, इसके अराउंड. Now when this angle is greater than critical angle, then what is happening, this total energy is get reflected, है ना, same medium में वापस reflect हो गया, कुछ भी transmit नहीं हो रहा है. So there is no transmission in the second medium, energy gets back reflected to the same medium, है ना. So this principle we are using for what, optical fiber, है ना. Optical fiber में हम क्या देखते हैं, हमारे पास क्या होता है, we are having core and we are having cladding, correct. So इसमें क्या होता है, wave किस तरह से transmit करता है. Suppose this is a case, wave incident हुआ फिर reflect हो गया, incident हुआ है ना, फिर टी आई आर के थ्रू ये रिफ्लेक्ट हो गया, फिर इंसिडेंट हुआ फिर टी आई आर के थ्रू रिफ्लेक्ट हो गया. सो इसको ये होने के लिए क्या केस रहेगा, केस दो कैसे रहेगा, है ना. टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कब होगा, व्हेन दैट एंगल ऑफ इंसिडेंस इज ग्रेटर देन थीटा सी, यानी क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा एंगल पर वेव इंसिडेंट होना चाहिए. एंड द फोर व्हेन दिस टोटल एंगल क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा होना चाहिए, ये तो हमको पता चल गया, है ना, ताकि पूरा एनर्जी रिफ्लेक्ट हो जाए फर्स्ट मीडियम में, कुछ भी ट्रांसमिट ना हो दूसरे में. एंड द केस इज व्हाट, फॉर टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, व्हाट आर द, व्हेन दिस टी आई आर इज रियलाइजेबल, वी हैव सीन इन द डेफिनेशन, व्हेन द वेव इज प्रोपगेटिंग फ्रॉम हायर परमिटिविटी टू लोअर, हायर रिफ्लेक्टिव इंडेक्स टू लोअर रिफ्लेक्टिव इंडेक्स, है ना. यानी जो फर्स्ट मीडियम होगा, यानी जिससे वेव ट्रांसमिट हो रहा है दूसरे मीडियम में, तो फर्स्ट मीडियम का रिफ्लेक्टिव इंडेक्स हो या परमिटिविटी हो, दोनों ज़्यादा होने चाहिए सेकंड मीडियम से, या और दूसरे टर्म में या तो हायर टू डेंसर, यानी फर्स्ट मीडियम हायर होना चाहिए, हायर डेंसर होना चाहिए सेकंड के रेयर. यानी जो फर्स्ट मीडियम होगा, इट शुड, इट्स परमिटिविटी शुड बी हायर देन सेकेंड, इट्स इफेक्टिव इंडेक्स शुड बी हायर देन सेकेंड, एंड इट शुड बी डेंसर देन द सेकेंड. यानी
this total internal reflection is realizable when the wave is propagating from higher refractive index to lower, or higher permittivity to lower permittivity, hai na. This is epsilon r1, this is refractive index 1, this is epsilon r2, this is refractive index 2, hai na. So first medium ka refractive index ho ya permittivity dono jana hoti hai, dono zyada hona chahiye second medium se, then only this TIR is realizable, hai na. Theek hai, yani ek tarah se critical angle kab realizable hai, at this case. So क्रिटिकल एंगल का तो डिफरेंस पता चलेगा, लेकिन क्रिटिकल एंगल कब रिलाइजेबल होगा, यानी कब पॉसिबल होगा एट दिस सिचुएशन, यानी फर्स्ट मीडियम का परमिटिविटी हो या रिफ्रेक्टिव इंडेक्स हो, सेकंड मीडियम से ज़्यादा होना चाहिए, देन इन दैट केस दिस क्रिटिकल एंगल इज रिलाइजेबल. इट मीन्स वी कैन मेक द इंसिडेंट एंगल ग्रेटर दैन दिस क्रिटिकल एंगल एंड वेव इज वॉट टोटली रिफ्लेक्टेड टू द फर्स्ट मीडियम. सो देखिए इस तरह से गया, ये पूरा रिफ्लेक्ट हो गया, फिर गया, फिर रिफ्लेक्ट हो गया, इस इंटरफेस पर रिफ्लेक्ट होता जा रहा है. टी आई आर, वी आर यूजिंग द प्रिंसिपल ऑफ वट टी आई आर हेयर, है ना, या टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो रहा है सिंस वी आर यूजिंग दिस कॉन्सेप्ट, है ना. सो आपको एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या समझ में आ गया, दो डेफिनेशन है, सॉरी क्रिटिकल एंगल का. क्रिटिकल एंगल इज डिफाइंड एज द एंगल ऑफ इंसिडेंस बियॉन्ड विच द टोटल एनर्जी गेट्स रिफ्लेक्टेड. दिस इज द एंगल ऑफ इंसिडेंस बियॉन्ड द क्रिटिकल एंगल, वी आर सीइंग द टोटल एनर्जी गेट रिफ्लेक्टेड, नो एनर्जी इज ट्रांसमिटेड, करेक्ट. एंड द सेकंड डेफिनेशन इज द एंगल ऑफ इंसिडेंस एट विच ट्रांसमिटेड एंगल बिकम्स 90 डिग्री. क्रिटिकल एंगल से ज्यादा एंगल पे इंसिडेंट होगा तो टोटल एनर्जी रिफ्लेक्ट हो रहा है, अगर क्रिटिकल एंगल पे वेव इंसिडेंट होगा तो क्या होगा, ट्रांसमिटेड एंगल 90 डिग्री आ रहा है ना, ऑन द वर्ज ऑफ द इंटरफेस, है ना, इस तरह से, ठीक है. सो टी आई आर के लिए क्या होगा, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के लिए क्या कंडीशन है, वेव मस्ट बी प्रोपगेटिंग विद द एंगल ऑफ इंसिडेंस ग्रेटर देन क्रिटिकल एंगल, है ना. एंड द सेकंड थिंग इज व्हाट, परमिटिविटी एंड रिफ्रेक्टिव इंडेक्स ऑफ फर्स्ट मीडियम शुड बी ग्रेटर देन सेकंड मीडियम, देन ओनली दिस टी आई आर इज पॉसिबल, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन इज पॉसिबल, ठीक है. सो दो डिफरेंसेस आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा, नहीं समझ में आएगा तो पढ़ाई छोड़ दीजिए, ठीक है, बट सॉरी मजाक था, समझ में आ गया, ठीक है, नो डाउट. इससे ज़्यादा डिटेल में आपको कोई नहीं बता सकता बिकॉज यहाँ पे हम बेसिक से चल रहे हैं, ठीक है ना, ओके. सो जो द मोस्ट इंपॉर्टेंट टर्म जो हम पूरे ऑप्टिकल में यूज करेंगे, दैट आर दिस, करेक्ट, क्रिटिकल एंगल, टी आई आर, सो यू शुड नो ऑल दिस थिंग्स, है ना, कुछ भी रटना नहीं है, समझ समझ के करना है, नोट इट. नाउ विल सी, ये तो हो गया, अब आपको न्यूमेरिकल अप्रोच भी आना चाहिए, है ना, हाउ टू फेस द क्वेश्चन, न्यूमेरिकल भी आपसे पूछे जा सकते हैं, नॉट जस्ट ऑनली थ्योरी, है ना. सो न्यूमेरिकल पे भी फोकस करेंगे, डोंट वरी, ओके. सो आफ्टर दिस वी विल सी द फॉर्मूला टू फाइंड द क्रिटिकल एंगल, ओके, जस्ट स्नेल्स लॉ के बारे में भी थोड़ा सा देखेंगे, ओके, देन वी विल डिराइव फ्रॉम स्नेल्स लॉ, वी विल ड्राइव द फॉर्मूला फॉर क्रिटिकल एंगल, ओके, लेट्स सी, नोट डाउन. सो कैन यू प्रोसीड फॉरवर्ड, ओके. सो आई थिंक अब आपको क्रिटिकल एंगल और टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन समझ में आ गया होगा, ओके, डन. नाउ वी सी द फॉर्मूला फॉर क्रिटिकल एंगल, ओके, देन लेट्स सी व्हाट इज रिफ्रेक्टिव इंडेक्स फॉर्मूला, ऑल दिस थिंग्स. सो आई एम रफिंग दिस पार्ट, ओके, अभी बेसिक्स चल रहा है जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज विदाउट दिस बेसिक्स देर इज नो मीनिंग ऑफ रीडिंग वट ऑप्टिकल कम्युनिकेशन. दिस इज ऑल्सो द सिलेबस ऑन, है ना, एनी सब्जेक्ट स्टार्ट विथ वट बेसिक्स. अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस एंड सर्किट पढ़िएगा तो आप पहले क्या पढ़िएगा, आप पीएन जंक्शन पढ़ने से पहले क्या पढ़िएगा, व्हाट इज सेमीकंडक्टर, है ना, पी टाइप एन टाइप, देन उसके बाद हम डायोड पढ़ते हैं, देन वी आर मूविंग टू द ट्रांजिस्टर बीजेटी, देन आफ्टर दैट मॉसफेट जो से एडवांस वर्जन है ना, सीमॉस, ऑल दिस थिंग्स. सो बेसिक से अगर आपको डायोड ही नहीं आता तो बीजेटी आप समझ ही नहीं सकते. इफ यू डोंट नो अबाउट द डायोड पीएन जंक्शन देन यू कांट अंडरस्टैंड द फंक्शन ऑफ बीजेटी मीन्स ट्रांजिस्टर, करेक्ट. So basics is very important for any subject. So let's see the Snell's law here. Snell's law, okay. What it says? ओके, बीटा वन साइन थीटा इज इक्वल टू बीटा टू साइन थीटा, इसको परमिटिविटी के टर्म में देखते हैं, एप्सिलॉन आर वन साइन थीटा आई इज इक्वल टू एप्सिलॉन आर टू साइन थीटा टी, ओके,
अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के टर्म में जो कि हम यहाँ पे ध्यान देते हैं ऑप्टिकल में ना, अकॉर्डिंग टू स्नेल्स लॉ दिस इज द इक्वेशन, ओके दिस इज व्हाट थीटा टी और थीटा आई, और समझ में आ गया था आपको है ना, दिस इज द केस हियर, जो लाइन इसके डॉटेड, इसको मैं डॉटेड बनाता हूँ बिकॉज दिस इज परपेंडिकुलर टू द इंटरफेस, यहाँ तक आपको दिख रहा है करेक्ट, दिस इज केस है, सपो दिस इज मीडियम वन, दिस इज मीडियम टू, दिस इज इंसिडेंट एंगल, दिस इज ट्रांसमिटेड एंगल, सो रूट ओवर परमिटिविटी ऑफ मीडियम वन इंटू साइन थीटा इजकल टू परमिटिविटी ऑफ टू रूट ओवर साइन थीटा टी, है ना, या रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के टर्म में क्या होता है, नीटा वन साइन थीटा आई, नीटा वन ओके एप्सिलॉन आर वन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन है ना, एप्सिलॉन आर टू नीटा टू, दिस इज परमिटिविटी ऑफ मीडियम वन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ मीडियम वन, परमिटिविटी ऑफ मीडियम टू रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ मीडियम टू, है ना, वॉट इज दिस दिस ई आर परमिटिविटी ऑफ मीडियम करेक्ट, दिस नीटा इज व्हाट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ मीडियम, है ना, समझ में आ गया, अगर एप्सिलॉन आर वन, एप्सिलॉन आर वन इज दिस इज रीड एज एप्सिलॉन आर, दिस इज नीटा, एप्सिलॉन आर वन मींस व्हाट परमिटिविटी ऑफ मीडियम वन, एप्सिलॉन आर टू मींस व्हाट परमिटिविटी ऑफ मीडियम टू, नीटा वन इज वाट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ मीडियम वन, नीटा टू इज वाट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ मीडियम टू, है ना, सो दिस इज अ रिलेशन, सो नीटा वन एंड रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ मीडियम वन इंटू साइन थीटा आई, एंगल ऑफ इंसिडेंस इज मीडियम वन इक्वल टू वाट नीटा टू रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ मीडियम टू इंटू साइन थीटा डी मीन्स वाट ट्रांसमिटेड एंगल, ट्रांसमिटेड एंगल इज इन मीडियम टू, सो मीडियम वन में कौन सा है इंसिडेंट एंगल, मीडियम टू में क्या होता है ट्रांसमिटेड एंगल, इस तरह से ध्यान रख सकते हैं, मीडियम वन में इंसिडेंट एंगल, मीडियम टू में ट्रांसमिटेड एंगल, है ना, so this is about Snell's law and now from this only we will derive critical angle, okay, so first note this, okay, let's see, this is Snell's law only, okay, so let us derive what is this critical angle, okay, so now let's see, this is figure 1 that we have drawn earlier, correct, figure 1, now see figure 2, hum log ek aur figure 2 bana lete hain, and this critical incident angle of incidence is equal to what critical angle, okay, then what is happening here, what is the transmitted angle in this case according to our definition, critical angle is what the angle of incidence at which the transmitted angle that is theta t is equal to what, how much, 90 degree करेक्ट, सो ट्रांसमिटेड एंगल 90 डिग्री यानी लाइक दिस, है ना, दिस इज हैपनिंग लाइक दिस, सो नाउ पुट दिस कंडीशन, ओके इन दिस इक्वेशन, ओके सो इफ यू यूज दिस टर्म, सिंस फ्रॉम स्नेल्स लॉ व्हाट इज द केस, एप्सिलॉन आर वन sin theta I is equal to what? Epsilon R2 sin theta T. This is the case. So when this theta I is equal to theta C, then what we can write? Now put this. Here angle of incidence is what? Figure 2. Here angle of incidence is equal to theta C and theta T is 90 degree.
which is we know from the definition. What is critical angle? The angle of incidence at which transmitted angle becomes 90 degree. Or the third definition, core definition क्या था? The angle of incidence beyond which the total power, the total energy gets reflected, है ना? वो भी आधा. So इस term को use कर रहे हैं हम. So putting here, okay. ठीक है. समझ में आ रहा है? ठीक है. यहाँ पे हमको क्या करना है, थीटा की जगह थीटा सी पुट करना, थीटा टी की जगह 90 डिग्री. ठीक है. सो लेट्स पुट हियर एप्सिलॉन आर वन साइन थीटा इज इक्वल टू व्हाट हियर फ्रॉम दिस केस वी आर डिस्कसिंग इन दिस केस व्हेन दिस थीटा इज इक्वल टू थीटा सी. सो लेट्स पुट हियर. Okay. What is happening? Epsilon R 2 sin theta t is equal to what? 90 degree, na? ठीक है. हमने क्या किया, सिंस फ्रॉम फिगर टू थीटा आई इज इक्वल टू थीटा सी देन थीटा टी इज इक्वल टू 90 डिग्री, है ना. फ्रॉम फिगर टू इफ थीटा आई इज इक्वल टू थीटा सी देन थीटा टी इज 90 डिग्री. सो वी हैव पुट इट हियर. ओके. सो व्हाट इज दिस केस एंड वी नो व्हाट इज साइन 90. साइन 90 इज व्हाट? 1. Cos 90 0, sin 90 1, correct? So write it, epsilon r 1 sin theta c is equal to what? Epsilon r 2 sin 90 is what? 1. Since sin 90 is equal to 1. Simple. So what is theta c from here? So what we can write from here? Sin theta c is equal to what? This sin theta c is equal to epsilon r 2 by epsilon r 1, correct? So what we can write? करेक्ट. ठीक है. सो व्हाट इज थीटा सी फ्रॉम हियर? देयरफॉर दिस क्रिटिकल एंगल दैट इज थीटा सी इज इक्वल टू व्हाट?